बापू जी पहले लिखते हैं कि सबका मंगल सबका भला, वो आज प्रत्यक्ष देखने को मिला। तो बापू जी को आज 8 साल हो गई, आज तक जमानत नहीं गई, ये बड़ी अफसोस की बात है। ये हमारी हिंदू संस्कृति के विरुद्ध बहुत बड़ी षड्यंत्र जैसा दिख रहा है जी। ये तो बापू जी को यहाँ पर ऐसे बेइज्जत बरी कर देनी चाहिए। माँ गंगा के किनारे आसाराम बापू की कृपा से सभी संतों को काढ़ा पिलाया जा रहा है जी। आपको तो बापू का यहाँ ऋषि प्रसाद भी पढ़ने को मिलती है जी जी। बहुत भी कभी कभी भंडारे में आपको जी भंडारा में अरे बहुत ही कृपा बरसती है आसाराम बापू की भाई। उनकी कृपा से हम लोग सब कुछ करते हैं। कोई बात नहीं, उनको तो भाई छुटकारा जेल से जो है छोड़ देना चाहिए। बापू जी जैसे हमको से मैंने बताया कि मेरी स्वास्थ्य खराब है। बापू जी इतने महान पुरुष थे, वो स्वयं आकर के मेरी कुटिया में मेरे से मिले और उन्होंने अपने सेवकों से मेरी दवाई के लिए कहा, अपने वैद्य से मेरी दवाई के लिए कहा और आश्रम की तरफ से मुझे सहयोग मिला मेरी दवाई को। जब मेरी कुटिया टूटी तो मेरी कुटिया बनवाने में भी बापू जी की तरफ से मुझे सहयोग मिला। बहुत ही महान पुरुष थे, उनके कार्य साधन